हेलो एवरीवन आज हम ए की कुछ इंपॉर्टेंट टर्म को देखेंगे जो वी और वी के स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल हो सकती है तो चलिए शुरू करते हैं नंबर एक पर है ब्रीड ए ग्रुप ऑफ सिमिलर एनिमल्स वीच में हैव सेम साइज सेम अपेरेंस एंड सेम करेक्टर्स कल्ड ब्रीड एक ही जैसे जानवरों का समूह जिनका आकार रूप वर्ण समान हो उसे ब्रीड कहते हैं नंबर दो पर है ब्रीडिंग वैल्यू इट इज़ द असेसमेंट ऑफ द फ्यूचर जेनेटिक पोटेंशियल ऑफ एन एनिमल किसी जानवर के भविष्य की आनुवंशिक अक्ष्मता का आंकलन ब्रीडिंग वैल्यू कहलाता है नंबर तीन पर है अश्योरिटिव मेटिंग इट इज ए मेटिंग क्रॉसिंग बिटवीन टू एनिमल्स दैट लुक ए लाइक एक ही जैसे दिखने वाले दो जानवरों के बीच एक मेटिंग को अश्योरिटी मेटिंग कहते हैं नंबर चार पर है कलिंग इट इज ए रिमूवल ऑफ एनिमल विद पुअर परफॉर्मेंस फ्रॉम ए पॉपुलेशन इट इज ए बाई प्रोडक्ट ऑफ एनी सिलेक्शन मैथड जब हम किन्हीं जानवरों का सिलेक्शन करते हैं और उनमें से जो अच्छे जानवर नहीं होते उनको निकालते हैं उसे ही कलिंग कहते हैं नंबर पाँच पर है डोकिंग इट इज़ द रिमूवल ऑफ एनिमल्स टेल जानवरों की पूछ को पूछ का काटना डोकिंग कहलाता है नंबर छः पर है फ, एफ वन जनरेसन इट इज यो फर्स्ट फिलेल जनरेशन और फिस्ट क्रॉस बिटवीन टू स्टेबलिश्ड ब्रिड जब हम किन्हीं दो नस्लों के जानवरों के बीच मेटिंग कराते हैं उनसे जो पहली संतान होती है उसे एफ़ वन जनरेसन कहते हैं नंबर सात पर है फिनोटाइप इट इज़ द आउटवर्ड एक्सप्रेशन ऑफ द एनिमल जेनेटिक मेकअप किसी भी जानवर के बाहरी अनुवंशिक गुण फिनोटाइप कहलाते हैं नंबर आठ पर है जर्म प्लाज्म इट इज़ जेनेटिक मटेरियल इन एन एनिमल और इन ए पॉपुलेशन किसी समूह की भी अनुवंशिक गुण जर्म प्लाज्म कहते हैं नंबर नाइन पर है इन ब्रीडिंग डिप्रेशन द लोअर लेवल ऑफ परफॉर्मेंस दैट इज राइट थ्रू एनी थ्रू इंक्रीज इन इनब्रीडिंग जब किसी जानवरों के समूह में बार बार इनब्रीडिंग कराते हैं तो उन जानवरों की गुण कम हो जाते हैं उसे ही इनब्रीडिंग डिप्रेस कहते हैं नंबर दस पर है इनब्रीडिंग कोफिशेंट द रेट एट विच हैोजाइगोस्टी इज रोड्यूस होमोजाइगोस्टी इज इंक्रीज फॉर द इन ए पॉपुलेशन ठीक वह दर्जिश पर जनसंख्या में एक पीढ़ी के लिए हेटोजागोस्टी कम हो जाता है और होमोजागोस्टी बच जाता है उसे इनब्रीडिंग कोफिशेंट कहते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वॉचिंग